was turmoil in Kashmir. The rest of India, they made itineraries of golden triangle. It was Director General Tourism, Ministry of Tourism. Ms. Chance, she is here. Otherwise, because of her busy schedule, it is very difficult to get her all the. The Tourism Stakeholders Conference, organized by the Ministry of Tourism, Government of India. Listen from you people, what is needed to be done? How we can take this forward? Business and livelihood in this region. So this is very. Reservations there. We tourists have to be in queues for sitting in the restaurants and gondola. They have to spend hours to wait board gondola at the entry gates. Presently, we have many issues in Kashmir that are related to the tourists. Tourists are wasting a lot of time in traffic jams from going one place to another place. Mr. Samir Bakhtu, convener. Eco-tourism, Society of Kashmir. Coming out that me, myself and Wasim Saab have been advocating responsible tourism since so many years. My first goal has been achieved today. And houseboats have fallen down. From 2000, I would say there are maybe 500 or 600 houseboats left now. We need a comprehensive policy to be devised so that the hand-holding is done to the houseboat owners, and houseboats are the crown of Kashmir tourism industry. Without taking much of inspiring and insightful. Now, I would like to call upon stage Mr. Shamim Shah, Chairman TAFI, Jammu and Kashmir Chapter. CEO, Gulmarg Development Authority, Principal IHM, all my friends from. To understand the issues, it is indeed a matter of great pride for all of us to see the increasing number of tourists coming to Kashmir. And at the same time, it is also a matter of concern, because at some point of time, this kind of an unregulated flow, which is just going on and on, this kind of pressure on the tourist destinations will create a problem, and we really need to have a security wall where in a pressure cooker, you know, when the steam increases, we have a pressure. Yahan par jo tourism tha hamara, it was thriving at one stage. All through 80s, 70s, it came to stand still. Is the traveler JNK. Gulmarg has the distinction of having the second longest and the highest gondola in the world. We have the world's second highest golf course. We are in supply. I remember from our ancestors, from our elders, from our seniors. Houseboat is the crown of the tourism in Kashmir. Whenever you talk of a tourism, and houseboat comes into our minds of the person. We have domestic tourism. Of Kashmir, and what we have, so accordingly, these are the main points, ma'am. On behalf of Thai, JNK chapter, I once again thanks entire team of MOT. Make things a better living for, not only for tourists, but also. ये कश्मीर के टूरिज्म स्टेकहोल्डर्स का कॉन्फ्रेंस है, तो भारत सरकार का जो हमारा रीजनल ऑफिस है, हमारे रीजनल डायरेक्टर हैं, उन्होंने आज सारे स्टेकहोल्डर्स को इनवाइट किया है कि हम कश्मीर में कैसे टूरिज्म को बढ़ाना है, किस दिशा में बढ़ाना है, उसके बारे में स्टेकहोल्डर्स से बात करें, उनकी समस्याओं को समझें, साथ मिलकर हम कुछ ऐसा करें कि कश्मीर में एकदम वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ हों और पर्यटक जब आएँ तो उन्हें नए नए एक्सपीरियंसेस मिलें।
तो उसी मुताबिक ये कॉन्फ्रेंस की गई है. आई थिंक इट्स वेरी इनकरेजिंग. इट इज़ वेरी इनकरेजिंग टू सी सो मेनी पीपल कमिंग टू एक्सपीरियंस कश्मीर. ऑफ कोर्स इट इज़ हेवन ऑन अर्थ. कहते हैं कि जन्नत कहीं है धरती पर तो यहीं है. और साथ ही इस जन्नत को बनाए रखना है. दैट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, क्योंकि जैसे जैसे टूरिज़म बढ़ता है कई जगह ये देखा जाता है कि वो इन्वायरमेंट को ख़राब करने लगता है और काफ़ी सारी और समस्याएं आती हैं. दुनिया के बहुत सारे देशों में इस समय हम सुन रहे हैं कि लोग टूरिस्ट को कह रहे हैं कि आप वापस जाइए. तो टूरिज़म जो है एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी आई थिंक बहुत ही इफ़ेक्टिव एक टूल है डेवलपमेंट का. और मुझे लगता है कि आज स्टेक होल्डर से बात करके ना सिर्फ एग्जिस्टिंग टूरिस्ट डेस्टिनेशंस जो कश्मीर की हैं वहाँ फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव करना, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन, इन सब मुद्दों पे बात हुई. और जबकि इसके अलावा जो नई डेस्टिनेशंस हैं उनमें डेवलपमेंट किस तरह से होना चाहिए, कैसे वहाँ की लोकल कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व करना चाहिए और कैसे कैपेसिटी बिल्डिंग होना चाहिए एग्जिस्टिंग टूरिज़्म सर्विस प्रोवाइडर्स का कि हम कश्मीर में ना सिर्फ टूरिस्ट्स के एक्सपीरियंसेस को इम्प्रूव कर सके बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट को हम यहाँ इन्वाइट कर सकें. ये जो आज की कॉन्फ्रेंस है जो यहाँ पे इवेंट हो रहा है स्टेक होल्डर्स के साथ, ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म से डीजी टूरिज्म साहब ने लिया है. इसमें हमारे डायरेक्टर साहब सेक्रेटरी साहब इन्वॉल्व होते हैं क्योंकि जो मीट्स हैं इनकी अच्छी ज़रूरत होती है. आपको पता है कि 2-3 सालों से टूरिज़म का फ्लो अच्छा खासा रहा है और यहाँ की जो हमारी बेसिक चीज़ें हैं उनको एड्रेस करने की ज़रूरत होती है. कैसे इस टूरिज़्म को हम आगे चलाए, कैसे सस्टेनेबल मोड पे लाए इसको. एक टूरिज़्म आया खाली एक बार नहीं आना चाहिए, इट शुड बी रिपीटेड. और जो लोग प्रमोशंस है वर्ड ऑफ माउथ की प्रमोशंस है या जो हमारी गवर्नमेंट सेंट्रल स्टेट लेवल्स पे करती है उनको करने की ज़रूरत है. और जो हमारे यहाँ पे एग्जिस्टिंग यूनिट्स होते हैं जैसे हाउस बोट्स की मैं बात करूँगा उसको प्रमोट करने की ज़रूरत है. एक हाउस बोट इवेंट होना चाहिए नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे. ये जो क्योंकि हाउस बोट को क्राउन ऑफ टूरिज्म माना जाता है या बाकी जो आजकल होम स्टेज का कॉन्सेप्ट है. एक जनरेशन आने वाली है जिनको एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत होती है. आजकल सबको गवर्नमेंट जॉब्स तो मिलते नहीं है, दे फाइंड जॉब्स इन दिस टूरिज़्म. तो अच्छी बात है कि इसमें यूथ्स भी इन्वॉल्व हो रहे हैं और जो हमारे बेसिक इशूज़ होते हैं तो उनको हम हाईलाइट करते हैं इन प्लेटफॉर्म पे, तो हमारी बात बिल्कुल आगे तक चली जाती है और होप यही रहती है कि उनको इंप्लीमेंट किया जाए. जैसे सिंगल विंडो सिस्टम की बात कर रहे हैं हम या ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है कि पीस ऑफ माइंड मिलता है इन चीज़ों से, मगर इंप्लीमेंट होने की ज़रूरत है. या नई डेस्टिनेशन है उनको भी मतलब कैसे टूरिज़्म मैप पे लाया जाए, एक फ्रेंडली टूरिज़्म माहौल कैसे बनाया जाए. कश्मीर अपना एक ब्रांड है, इसका नाम है नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे, मगर इसको आगे चलाने की भी ज़रूरत है और गवर्नमेंट पॉलिसी भी बननी चाहिए, कुछ कॉम्प्रहेंसिव पॉलिसी भी बननी चाहिए, एनवायरनमेंट का भी ख्याल रखा जाए. तो ऐसी बात नहीं है कि टूरिस्ट आए और जो यहाँ का एनवायरनमेंट है उसको धक्का पहुँचे या वो उससे मुतासर हो जाए. हर एक चीज़ के लिए एक अलग अलग पॉलिसी बननी चाहिए. तो इसलिए ये इवेंट्स जो होते हैं स्टेक होल्डर्स के बड़ी अच्छी ज़रूरत होती है, अच्छा स्टेप है तो आगे भी चलेगा ये मेरे को लगता है. वी आर होपफुल कि हमारी बात को आगे एक प्रायोरिटी बेसिस पे इम्प्लीमेंट भी किया जाए.